यदि आपको एलर्जिक राइनाइटिस है और आप सुबह जैसे ही उठते हैं वैसे ही आपको लगातार छींकें आती हैं और ये छींकें 5, 10, 15, 20 भी हो सकती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रेसिंग होती हैं। और साथ ही में अगर आपके नाक में से ऐसा डिस्चार्ज निकलता है जो कि अंडे की सफ़ेदी के जैसा होता है और सिर में दर्द भी महसूस होता है, तो ऐसी स्थिति के लिए मैं आपको बताने जा रही हूँ एक बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन। और इस मेडिसिन का नाम है नैट्रम म्योर 30। ये जो नैट्रम म्योर 30 है, ये न केवल आपकी छींकों को रोकेगा, आपको एलर्जिक राइनाइटिस जैसी समस्या से भी निजात दिला सकता है। तो इस नैट्रम म्योर 30 की 2-2 बूंदें दिन में 3 बार कुछ समय तक सेवन करते हैं, तो आप अपनी इस समस्या से निजात पा सकते हैं।